घने हरे जंगल में एक हिरनी अपने नन्हे बच्चे को चलना सिखा रही थी। सूरज की सुनहरी रोशनी पेड़ों के बीच से झर रही थी और हल्की हवा पत्तों को नचा रही थी। नन्हा हिरन पत्तों को चखते हुए बोला, माँ, ये जंगल इतना खूबसूरत क्यों है? हिरनी मुस्कुराकर बोली, क्योंकि यहाँ प्यार है, शांति है और हम जैसे छोटे छोटे सपने रहते हैं। दोनों पानी के किनारे खड़े होकर प्रकृति की गोद में खो गए, जैसे पूरा जंगल उन्हें आशीर्वाद दे रहा हो।